फ्रेंड्स, कफ यानी खांसी से अक्सर आप लोग परेशान रहते होंगे, चाहे समर सीजन हो, रेनी सीजन हो या विंटर सीजन हो। आज मैं ऐसे 5 टिप्स बता रही हूँ जिससे आप कफ से छुटकारा पा सकते हैं। बहुत ही आसान और इफ़ेक्टिव टिप्स है, पर याद रखें ये टिप्स छोटे बच्चों के लिए नहीं है। तो खांसी से छुटकारा पाने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आने वाली वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाएं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रानी और आप देख रहे हैं रानीज टिप्स एंड ट्रिक्स। कफ यानी खांसी से छुटकारा पाने के लिए सबसे पहला टिप है, आप 8-10 तुलसी के पत्ते लें और उसे अच्छे से धो लें। तुलसी के पत्ते को धोने के बाद अपने हाथ के सहारे रगड़कर उससे रस निकाल लें। उस रस को एक चम्मच में ले लें और उसमें थोड़ा सा हनी को डालें। हनी को डालकर उसे अच्छे से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद आप उसे पी लें। ऐसा आपको सुबह शाम करना है जब तक कि आपकी खांसी ठीक ना हो जाए। अब आते हैं दूसरे टिप पर। आप 1 गिलास गर्म पानी लें और उसमें थोड़ा सा नमक डाल लें। नमक डालने के बाद आप उस पानी को थोड़ी देर के लिए ठंडा होने दें। जब वो हल्का गर्म रहे तब आप उससे गार्गिल करें। ऐसा आपको दिन में 3 बार करना है जब तक कि आपकी खांसी ठीक ना हो जाए। तीसरा टिप है, आप किसी बर्तन में 1 लीटर पानी को गर्म कर लें। गर्म करने के बाद आप किसी बाउल में उसे डाल दें। उसके बाद आप टेबल पर रख दें और आराम से बैठ जाएं। बैठने के बाद आप एक चादर ले लें और उस चादर को अच्छे से ओढ़ लें ताकि जितने भी उसमें से स्टीम यानी भाप निकलेगा वो बाहर ना जाए। चादर को अच्छे से ओढ़ने के बाद आप स्टीम को इनहेल करें। जब तक उस वाटर से स्टीम निकलते रहे आप इनहेल करते रहें। ऐसा आपको दिन में 2 बार करना है जब तक कि आपकी खांसी कम ना हो जाए। चौथा टिप है, आप हनी टी पी सकते हैं। 2 चम्मच हनी को आप 1 गिलास गुनगुने पानी में मिक्स कर लें। आप हनी किसी भी अच्छी कंपनी का ले सकते हैं। अब मिक्स करने के बाद आप उसे पी लें। आप हनी को हर्बल टी के साथ मिक्स करके भी पी सकते हैं। आपको इसे सुबह शाम पीना है, तब तक के लिए पीना है जब तक कि आपकी खांसी ठीक ना हो जाए। अब आते हैं 5वें और लास्ट टिप पर। आप 1 चम्मच घी लें और 3-4 ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च को लें और उसे महीन टुकड़ों में पीस करके उसमें डाल दें। ब्लैक पेपर को डालने के बाद आप उसमें थोड़ी मात्रा में नमक को डालें। नमक और ब्लैक पेपर को डालने के बाद आप उसे हल्का गर्म कर दें। गर्म करने के बाद आप उसे हल्का ठंडा होने दें और उसे पी लें। ऐसा आप दिन भर में 2-3 बार करें जब तक कि आपकी खांसी ठीक ना हो जाए। तो फ्रेंड्स, आप इन 5 टिप्स को अपने खांसी के लिए फॉलो कर सकते हैं। तो देखिए आपके लिए कौन सा टिप काम करता है। अगर आपकी खांसी फिर भी ठीक नहीं हो रही है तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अगर आपके मन में इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। सो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।